नमस्कार दोस्तों, आज आए स्प्लिट चेक करने। इसमें प्रॉब्लम, इसमें आवाज़ आ रही है, आप सुन सकते हैं। ये फस फस की आवाज़ आ रही है, जिसके कारण कूलिंग में भी मज़ा नहीं आता क्योंकि हवा नहीं फेंक पा रहा ढंग से। इसको सॉल्व करने आए हैं तो हमने देरी नहीं करते हुए फटाफट इसका फिल्टर जाली निकाल के देखा, तो फिल्टर देखा तो एकदम साफ है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद ब्लोअर चेक किया और कूलिंग कोई चेक करी तो यही बढ़िया है, और गैस भी इसमें ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी आवाज़ आ रही है तो हमने देरी नहीं करते हुए फटाफट इसके फिल्टर जाली ढक्कन दोबारा लगाए जैसे खोले थे। रिमोट उठाया और ड्राइव मोड फैन मोड पे चलाया कम से कम 2 घंटा। उसके बाद कर दिया कूलिंग मोड पे। उसके बाद देखो आप, बिल्कुल आवाज़ खत्म हो चुकी है और कूलिंग भी एकदम मस्त कर रहा है, क्लियर हवा फेंक रहा है, एकदम कूलिंग एकदम जबरदस्त कर रहा है। एसी हो चुका है एकदम ओके। टाटा बाय बाय।